दोस्तों क्या होगा जब 2500 किल के ऊपर एक रोड रोलर को चलाया जाए। तो इस इंसिडेंट को किया है क्रेजी से जेड वालों ने, तो वीडियो का सारा क्रेडिट नहीं जाता है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, मगर उससे पहले सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा। तो सबसे पहले उन्होंने एक पलाई लिया और उसके ऊपर इस तरीके से कुछ बहुत सारे किले लगा डाली। उसके बाद से कुछ इस तरीके से इसको सुला दिया गया। तो अब बारी है इस रोड रोलर को इस किल के ऊपर चढ़ाने की, मगर उससे पहले इसके ऊपर एक बाइक को चढ़ाया गया। गाड़ी और किल दोनों सेफ थी। तो अब बारी है इसके ऊपर रोड रोलर को चढ़ाने की, और जब रोड रोलर को कील के ऊपर चढ़ाया गया तो कील कुछ इस तरीके की हो गई, जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं।